नागेन्द्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवानी कहितम नमामि। और देवी जी के कर कमलों द्वारा 20 मुद्राओं का दान हुआ है और देवी जी के कर कमलों द्वारा 50 मुद्राओं का दान आया। माता रानी मंगल कामना बनाए रखी, कृपा बनी रही, भगवान की शुभकामना हमेशा परिवार में विराजमान रहे। तुम्हें माता च पिता तुम्हें बंधु सखा तुम्हें विद्या त्रिगुणम तुम्हें सर्वम मम देव देव। और रमेश भैया के कर कमलों द्वारा 11 मुद्राओं का दान है। भगवान कृपा बनाए रखे। और गुड़िया की तरफ से 11 मुद्राओं का दान और देवी के अपने घर कपड़ों से 20 मुद्राओं का दान दिए का नाम लगा। और छोटे से भैया के घर कपड़ों द्वारा 10 मुद्राओं का दान है। भगवान रक्षा करते मंगल कामना करते। और देवी अपने घर कमलों से 50 मुद्राओं का दान अर्पण किए भगवान के दरबार में। माता रानी भंडारी भक्ति में सबके भक्ति बनी रही, परिवार में कल्याण होता रहे। और जो हमारे भैया उत्साह कुशवाहा की तौर से 51 मुद्राओं का दान है भगवान के दरबार में।
श्रीपाल कुशवाहा की तरफ से ये 20 मुद्राओं का दान दिया गया। प्रसाद ले आओ, भगवान हमेशा रक्षा करते रही, चिंता न करते रही। पहुंची पहुंचन में और रोई हारू गले लगा और पीरी पानी में कोपलिका और पीरी बान में ताई भरो ये के पीले में पीर भाई और पीर भाई में और श्याम कन्हैया मुरली बाले सदा चंदन की प्यारे बड़े हम शरण तुम्हारे हम ऊनी तक तेरी गली मन मानत नाएंगे सांझ झगड़ की फेर गए और नींद नया बेघड़ी पलकों तुम मन लेक कठोर करो कोई और कठोर न कैसी रूप दो तो करता नहीं करो रूप कठोर भाई को कन्हैया मुरली बाले सदा चंदन की प्यारे बड़े हम शरण तुम्हारे आज संगीत पुकारे और कन्हैया स्वागत से तुम्हारी बच्चे तुम्हें शाम की सूरत देखी वादी से हमारी दिल का चैन और रातों की नींद उड़ गई तुम्हारी बसुरिया की कान को सुन करके कहा मेरा बेहाल हो रहा है तुम्हें आप मेरी गली तुम तो कहो हमारी चतुरा हो चांद ठगारे की फेर करो जरा बोल बोल मुझे
सच्चिदानंद भगवान की, वृंदावन बिहारी लाल की। और सबसे पहले हमारी सभा में आए हुए श्रीमद् भागवत श्रोतागण